In Chino, California, a muezzin calls the faithful to prayer. Five times a day, this call to prayer is repeated at Batul Hamid Mosque. Batul Hamid Mosque is home to three jamaats in Los Angeles: Los Angeles Inland Empire and Los Angeles East, both spanning multiple counties in the eastern suburbs of Los Angeles, and Los Angeles West, covering the downtown area and points west to the Pacific Ocean. The mosque is home to over 300 families and 1,000 Ahmadi Muslims. What is now one of the largest Ahmadi Muslim communities in the United States began in the 1970s, when a half dozen Ahmadis gathered together for Jummah prayers in a converted garage in West Los Angeles. The four-decade history of the Jamaat in Los Angeles is one of blessings, peace, growth, and even overcoming tragedy. Gumnaam paake shohraye aalam bana diya dekho khuda ne ek jahan ko jhuka diya jo kuch meri. In the early 1970s, the first Ahmadi Muslim migrated to Southern California, Rahmat Jamal, who accepted Ahmadiyyat in the 1960s, journeyed from the Midwest to Los Angeles and founded the Los Angeles Jamaat. Sab kuch dikha diya. Hazrat Khalifatul Masih IV, Rahmahullah Ta'ala, appointed missionary Chaudhry Munir Ahmed Saab to build the first mosque in Los Angeles. 1984 mein Sayyidina Hazrat Khalifatul Masih Rabi Rahimullah ne Khaksar ko लॉस एंजलिस में तैनात फरमाया और हुक्म दिया कि आप वहाँ पे जाके बहुत बड़ा सेंटर बनाएं और अजीम शान जगह बनाएं। ये वही साल था जब जनरल जियाउल हक ने पाकिस्तान में जमात अहमदिया के खिलाफ ऑर्डिनेंस 20 जारी किया और उसकी एक शिक ये थी कि अहमदी अपनी मस्जिद को मस्जिद नहीं कह सकते। हज़रत खलीफतुल मसीह राबे रहमतुल्लाह का ये इरशाद था कि पाकिस्तान में तो ये हमारी मस्जिदें बंद करना चाहते हैं और मस्जिद को मस्जिद नहीं कहने देते। अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हुए हम एक वसी मस्जिद लॉस एंजलिस में बनाएं जो कि दुनिया का एक दूसरा किनारा है। This was one of five large mosque projects sanctioned in the United States. The Los Angeles Jamaat, under the leadership of Chaudhry Munir Ahmed Saab, embarked on its most ambitious project to build a large structure in the Chino, California area. The initial conceptual plan consisted of a 16,000-foot structure on a 5-acre plot
which would consist of separate prayer halls for men and women, separate kitchen facilities, separate auxiliary offices, and separate parking spaces to accommodate the growing membership. Jamaat ne bilakhir city of Brea mein ek hall dekha jo farokht ke liye laga hua tha kyunki wahan pe parking ki jagah nahi thi. Tajweez ka dusra hissa ye tha ki huzur ijazat dein ke saath hi saath wale do makan purane makan hain wo sale pe lage hue hain unko hum khareed kar gira kar parking bana le. हज़रत खलीफतुल मसीह राबे रहमतुल्लाह ने हमारी रिपोर्ट पढ़ी और उसके ऊपर ये नोट दिया कि अगर आप सब इस जगह को ख़रीदने के लिए मुत्तफिक हैं तो फिर ख़रीद लें, लेकिन कैलिफोर्निया में रहते हुए दो मकान गिरा कर पार्किंग की जगह बनाने वाली बात मुझे समझ नहीं आई. सारी जमात ने फिर ये कहा कि हजूर की खिदमत में एक और ख़त लिखा जाए कि हजूर हम आपके इरशाद का मंशा समझ गए हैं, अब हमें आप ये इजाज़त दें कि हम ये प्रॉपर्टी ना ख़रीदें. तो ये ख़त फिर दोबारा हजूर की खिदमत में गया तो हजूर ने उसके ऊपर लिखा कि जज़ाकल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह आपको मेरी बात समझ आ गई है. वसी जगह हो और वसी सेंटर बनाएं और बड़ी मस्जिद बनाएं और अल्लाह ताला आपको इसकी तौफीक देगा, कोशिश जारी रखें. नॉट ए वीक हैड गॉन बाय दैट ए लेडी, शी वाज ए रियल स्टेट एजेंट, शी केम एंड विजिटेड माय फैमिली एंड आई टोल्ड हर दैट वी आर गोइंग टू लुक फॉर ए प्लेस विच शुड बी एटलीस्ट 4 acres टू बिल्ड आवर मॉस्क देयर. शी सेड वेल आई हैव वन पीस ऑफ लैंड which is 4.7 acre and has 2 houses in it in Chino. And he is my customer and he intends to sell it. The city initially rejected the plans to build a mosque and neighbors complained of such a large structure in their own backyard. Hamari hearing shuru ho gayi jisme log buson mein chadh ke yahan pe chartered busein hoti thi jo masjid ki property ke samne aake khadi hoti thi और कुछ उसके उमरा जो हैं यहाँ के उसकी फाइनेंसिंग करते थे. एक ऑर्गेनाइजेशन रजिस्टर्ड होगी हमारे खिलाफ कि मस्जिद नहीं बनने देनी. हमने हज़रत की खिदमत में ये दरख्वास्त लिखी कि हजूर ख़ास दुआ करें, प्रॉपर्टी मिल गई है, कोशिश कर रहे हैं लेकिन मुखालफत बहुत है. हजूर का जवाब आया कि जहाँ तक तो उसके कानूनी पहलुओं का ताल्लुक है या उसको सियासी लिहाज से उसका मुकाबला करने की ज़रूरत है, वो पूरी कोशिश करें, उसमें कमी ना हो. लेकिन मैं आपको ये बता देता हूँ कि जब तक सारे हमसाए और सारे शहर के लोग आपकी मस्जिद के हक में नहीं होंगे, हमने मस्जिद नहीं बनानी. हर एक को का दिल मोहब्बत के साथ और प्यार के साथ जीतना है और यही हमारा मकसद है. तो हमने 16,000 square feet का प्लान पेश किया तो उन्होंने कहा कि हम 8,000 square feet पर एग्री करते हैं, इससे ज़्यादा हम नहीं एग्री करते. तो हमने ये कोशिश करनी थी कि उन्हें 8 से बढ़ाकर 16 तक लेकर आएंगे. उनकी ये कोशिश थी कि 16 से वो रिस्ट्रिक्ट करके हमें 8,000 square feet पर लेके आए. तो हमारा वकील कुछ बोलने लगा बीच में ये वो, तो हमने उनको सिर्फ ये कहा कि ऐसा करें कि 12,000 square feet पर तय कर लेते हैं क्योंकि हमारी ये नीड पूरी कर देगा, हम आपकी बात मान लेते हैं, आप हमारी बात मान लें. By 1987, with Allah's grace and mercy, and with city permits eventually secured, Los Angeles was ready and poised to lay the foundation for their first ever mosque. Hazrat Khalifatul Masih IV, Rahmallahu Ta'ala, journeyed to Los Angeles to preside over the foundation stone ceremony. On October 23rd, 1987, the foundation stone ceremony took place. 14 bricks were used symbolically as part of the ceremony. One of those bricks from Qadian symbolized the roots of the Ahmadiyya Muslim community. The remaining bricks symbolized the neighbors and first children who were associated with the Los Angeles Jamaat. 1984 में
कादियान जलसे में शमूलियत ले गया और वहाँ पे हज़रत मिर्ज़ा वसीम अहमद साहब रहमुल्ला से मुलाकात हुई और मैंने उनसे दरख्वास्त की कि हम मस्जिद बना रहे हैं, इस सिलसिले में हमें कादियान की मुकद्दस मस्जिद की कुंड ईंटें दें। तो उन्होंने अज़राए शफकत दो ईंटें मुझे दीं। वो मैंने मालूम किया कि ईंटें कहाँ से हैं, तो उन्होंने फरमाया कि जब ये मस्जिद अक्सा या किसी मस्जिद की रेनोवेशन हो तो हम ये ईंटें जो हैं ये मस्जिद अक्सा के तहखाने में रख देते हैं और जो वक्त फ़क्ता दोस्तों को हम दे दिया करते हैं मस्जिद में लगाने के लिए। तो मैं दो वो ईंटें ले आया था। मुझे एक याद आ रहा है कि एक मैंने किसी और मस्जिद की तामीर के लिए दी थी, लेकिन एक मस्जिद जो है ये यहाँ पे जब संग बुनियाद बन रहा था तो हज साहब ने उसको उससे संग बुनियाद रखा। तो हजूर ने ये फरमाया कि ये इस मस्जिद की जितनी मुखालफत हुई है ये फ़र्ज़ बनता है कि जो हमसायों को भी बुलाएं। हमने सारे हमसायों को बुलाया, उनको इनवाइट किया। खलीफतुल मसीह राबिया ने फैसला फरमाया कि जो हमसाए हैं ये भी इस मस्जिद के संगे बुनियाद में ईंट रखें। लिहाजा 14 हमसायों ने इस मस्जिद की संगे बुनियाद में ईंट रखी। The Los Angeles Jamaat finally realized Hazur's vision of building a large mosque. This mosque would serve as a central hub not just for Ahmadi Muslims in Los Angeles but all over Southern California. Shukr hai sad shukr hai sad shukr khuda ka. On July 7th 1989 Hazrat Khalifatul Masih IV Rahmahullah Taala made a second trip to Los Angeles for the official inauguration of Batul Hamid Mosque. Aaj ka din बहुत ही मुबारक दिन है और ख़ुशियों का दिन है और अल्लाह ताला का शुक्र अदा करने का दिन है और इस लिहाज से सबसे ज़्यादा मुबारक के लायक ये जमात यानी लॉस एंजलिस की जमात है जिनके शहर में इस बेहद ही खूबसूरत मस्जिद में मुझे आज अल्लाह ताला की फ़ज़ल के साथ खुतबा देने की सआदत नसीब हो रही है। फिर इस खुशी में तमाम जमात अमेरिका भी शामिल है और जमात अमेरिका के साथ तमाम दुनिया की 120 ममालिक की जमातें भी शामिल हैं, क्योंकि जहां भी जमात अहमदिया को खुदा का घर बनाने की तौफीक अता होती है सारी जमात उम्मत वाहिदा की तरह इस खुशी में शरीक हो जाती है। In 1992, Hazrat Khalifatul Masih IV, Rahmahullah Ta'ala, appointed Enamul Haq Khosr Sahib as a missionary of the Los Angeles Jamaat. छोटी सी जमात थी, थोड़े से लोग थे, 300 और 400 के करीब जमात थी टोटल, और उस लिहाज से बड़ा करीबी था, एक दूसरे से मिलना जुलना काफ़ी ज़्यादा होता था। और उसके बाद फिर खुदा तरफ से जमात बढ़ती गई, लोग भी आते गए और तबलीग के भी बड़े मौके हुए और काफ़ी लोग जो अफ्रीकन अमेरिकन, कुछ वाइट कोकेजन थे, कुछ स्पेनिश थे, उन्होंने काफ़ी अहमदियत कबूल की। और उसका ज़्यादा वजह ये थी कि हम तबलीग में काफ़ी एक्टिव थे, खुदा तआला के फ़ज़ल से हमारा चर्च के साथ बहुत राबता था और इंटरफेथ हम बड़ी बाकायदगी से साल में 2 या 3 करते थे और खुदा तआला के फ़ज़ल से हर इंटरफेथ मीटिंग में हमारी हाज़िरी 200-300 इससे भी ज़्यादा, बल्कि एक मरतबा हमने किया मुस्लिम हाउ टू अचीव पीस इन द वर्ल्ड, तो सारी टोटल गैदरिंग 700 के करीब थी। बाई 1994 द जमात हैड ग्रोन टू ओवर 500 स्ट्रॉन्ग विद हंड्रेड्स ऑफ फैमिलीज। हजरत खलीफतुल मसीह IV रहमतुल्लाह तआला वुड मेक अ थर्ड ट्रिप टू बैतुल हमीद मॉस्क दैट ईयर। It would be his last trip to Los Angeles. Rabbul wara hua kuch aisa fazl hazrat Rabbul wara hua. Following Hazur's inspiring and final visit to Los Angeles in 1994, the Los Angeles Jamaat was blessed with a period of considerable prosperity and growth. This included the tabligh and propagation efforts, special programs, and community outreach. In 1999,
the Los Angeles Jamaat put together a permanent exhibition in the Los Angeles County Fair, the nation's largest and most well-attended fair. During this time, the Los Angeles Jamaat was active in engaging in children's classes, holding religious and interfaith symposia, engaging in grassroots efforts to bring the message of Ahmadiyyat to its neighbors. July 2004 mein meri yahan par tainati hui Huzoor Anwar Ayatollah bin Nasr Aziz ki mansha mubarak ke mutabik aur ijazat se yahan par jab main pahuncha jab main aaya to ek alamnak sanya ho chuka tha ki 2003 mein masjid ko aag lagi thi jiski wajah se मस्जिद का एक हिस्सा तो बिल्कुल जलकर खाकिस्तर हो गया था. मुश्किल से प्रेयर हॉल मर्दों का, जहाँ पर आदमी नमाज़ें पढ़ते हैं, और औरतों का प्रेयर हॉल ये था जिसमें हम नमाज़ें पढ़ते थे और एक्टिविटीज़ भी करते थे. इसके अलावा ताहिर हॉल भी खुदा के फजल से था, उसमें भी हमारी एक्टिविटीज़ होती थी. 2007 में हमने इसकी रिकंस्ट्रक्शन की है, दोबारा तामीर असर नौ तोड़, और ये जो विंग बनाया है बहुत बड़ा है, जिसमें एक कॉन्फ्रेंस रूम में है, एक किचन है छोटा सा, फिर मुरब्बी के लिए काम करने के लिए दफ्तर है, दो प्रेसिडेंट हैं उनके लिए अलग अलग है, और फिनेंशियल सेक्रेटरी का दफ्तर है, और फिर इसके अलावा एक बुक स्टोर है. इसके अलावा जो ऊपर विंग है डबल स्टोरी का, उसमें एक खुदाम और अतफाल के लिए खेलने की जगह, जहां वो अपने एक्सरसाइज कर सकते हैं, और गेम्स रूम जिसको हम कहते हैं वो है, एक लाइब्रेरी है, और इसके अलावा दो हॉल हैं जिसमें नमाज़ें भी हम पढ़ सकते हैं ओवरफ्लो जब हो, और उसके अलावा उनमें हम क्लासें भी लगाते हैं, संडे क्लासेज और इसी तरह. तो ये जो है ऊपर भी खुदा तआला के फजल से गुसल खाने और दूसरी सहूलतें मैसर हैं अल्लाह के फजल से. एक और अहम बात जो खुदा तआला के फजल से हमें यहाँ पे मैसर हुई है वो ये है, पाकिस्तानी प्रेस, अरब प्रेस और अमेरिकन प्रेस के साथ हमारा बड़ा मजबूत गहरा रबता और ताल्लुक है, और ये कोऑपरेशन भी करते हैं. 9/11 के बाद हर जगह ही इन्होंने मुसलमानों को अप्रोच करने की कोशिश की है. दो अखबारात, अल इंतशार अल अरबी और अल अखबार, ये ईसाइयों का अखबार है, ये हुजूर अनवर तआला बिन नसर अज़ीज़ के खुतबे जुमे का खुलासा इनमें शाया होता है. इनकी मुखालफत भी हुई है, ईसाई अखबार की भी और मुसलमान अखबार जो अल इंतशार अल अरबी है उसकी भी. उसके एडिटर जो ये खातून है, उन्होंने मुझे बताया है कि जब हम खुतबा हज़रत मिर्ज़ा मसरूर अहमद का शाया करते हैं तो लोग हमसे सवाल करते हैं कि आप क्यों इनका खुतबा शाया करते हैं, ये तो काफ़र हैं. तो कहती हैं कि मैंने उनसे कहा कि मुझे कुफर वाली बात तो बताएं, ये खुतबा जुमा मैं शाया करती हूँ, इसमें बताएं कौन सी कुफर वाली बात उन्होंने की है. तो कहते हैं वहाँ जाके वो खामोश हो जाते हैं. फिर उर्दू अखबारात हैं, इनमें दो अखबारात हैं, पाकिस्तान एक्सप्रेस और न्यूयॉर्क अवाम. खुदा तआला के फजल से 2008 से इस वक्त तक पूरे सफ़े पे हम अलफजल से जो रोज़नामा अलफजल रब्बा का है उससे जो हर मंगल के दिन वहाँ पर खुतबा जुमा शाया होता है हुज़ूर के खुतबा का खुलासा, उसको ही करीबन लेके दोबारा कंपोज कर फिर हम मुझे सवाल भी करते हैं हुज़ूर के खुतबा खुलासा पढ़ के. तो कई वो लोग जो हज़रत मुस्लिम औऊद के ज़माने के या हज़रत खलीफ़तुल मसीह अव्वल के ज़माने बूढ़े हो चुके हैं, वो लोग भी हैं बाज़ वक़्त, वो भी कॉल कर लेते हैं. तो इस तरह पर हुज़ूर के अनवर के खुतबात का खुलासा ये जारी है, और वो पैगाम जो हुज़ूर सारी दुनिया को देना चाहते हैं वो हम इस तरीके से भी करें. फिर यहाँ के जो लोकल अखबारात हैं अंग्रेज़ी के, यहाँ डेली बुलेटिन और दी सन, ये एल ए टाइम के बाद बड़े हैं अखबार, खुदा के फजल से इनमें बड़ी बकायदगी के साथ बाज़कात पहले सफ़ा पर फ्रंट पेज पर हमारी खबरें आती हैं. Over 25 years since the foundation stone of Bethel Hamid Mosque was laid, the Los Angeles Jamaat
continues to spread the message of Ahmadiyyat, the true Islam, and looks forward to the next chapter in its history. Gumnaam paake shohraye aalam bana diya dekho khuda ne ek jahan ko jhuka diya gumnaam paake shohraye।